जैसे ही इस माइक्रोफोन को किसी भी चीज पर रखा जाता है तो उसकी आवाज सीधा कान के अंदर घुसता है। जैसे कि जब इसे पेड़, पत्थर और पानी पर रखा गया तो उसकी आवाज बहुत ही वियर्ड था। सबसे पहले जब इसे एक 100 साल पुराने पेड़ पर लगाया गया तो उसकी आवाज बहुत अजीब था, जैसे कि ये पेड़ अभी टूट जाएगा। जब माइक्रोफोन को पानी के अंदर रखा और फिर जब इसे बहुत पुराना पत्थर पर लगाया गया